यम्मी सा केसर और ड्राई फ्रूट्स का श्रीखंड बनाएंगे हम आज। यहाँ मैं ले रही हूँ आधा किलो नॉर्मल दही। दही खट्टा नहीं होना चाहिए। एक बर्तन में रखेंगे बड़ी वाली छलनी और उस पर लगा देंगे पतला सा एक कपड़ा मलमल का, ताकि दही अच्छे से छन जाए, सारा पानी इसका निकल जाए और एकदम टाइट सा हो जाए। इस तरह से थोड़ा दबाकर एक बार को एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे और फिर हम 4 से 5 घंटे के लिए इस दही को इसी तरह से बंधा रहने देंगे, ताकि इसका पानी निकलता जाए सारा और ये टाइट हो जाए। तो 4 से 5 घंटे बाद मेरा दही एकदम छेने जैसा, पनीर जैसा टाइट हो गया है। बस यही चाहिए हमें। और इसे थोड़ा विस्कर से हम स्मूथ सी कंसिस्टेंसी कर देंगे इसकी। यहाँ मैंने ना केसर का दूध बनाया था, उसमें मैंने ना 2 से 3 घंटे एक कटोरी में केसर और दूध को डालकर रखा था, क्योंकि ये केसर का श्रीखंड है तो इसका कलर भी वैसा आना चाहिए। वापस से विस्क करा है मैंने इसे। 3 से 4 चम्मच मैं डाल रही हूँ इसमें शक्कर का बूरा, उसे भी आप मिला लीजिए और शक्कर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। फिर चलाएंगे हम इसे 5 से 7 मिनट के लिए। थोड़ी सी स्मूथ सी मक्खन जैसी कंसिस्टेंसी करनी है हमें। यहाँ सारे ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद के ऐड कर सकते हैं। सर्व करिए इसे। ऊपर से गार्निश कीजिए आप इलायची से और साथ में और ड्राई फ्रूट्स से। वापस इसको फ्रिज में रख दीजिए। एंजॉय कीजिए एकदम ठंडा ठंडा और चिल्ड।